तो भाइयों, कई बारी लोग अपनी कार को काफ़ी टाइम तक पार्क करके छोड़ देते हैं। जैसे कि कभी वो घर से बाहर जा रहे हैं तो भी अपनी कार को लंबे टाइम तक पार्क करते हैं, या उनका ज़्यादा यूज़ नहीं है तो भी पार्क करके छोड़ते हैं। तो इसमें इशू क्या आता है, कभी कभी वो इशू ये आता है कि जब वो इतने टाइम बाद अपनी कार के डोर को खोलते हैं तो यहाँ खोलने के टाइम पे ही कुछ अजीब सा आवाज़ आता है। वो अजीब सा आवाज़ होता किस चीज़ का है? वो अजीब सा आवाज़ होता है ये रबड़ का। ये जो रबड़ यहाँ पे लगे हुए हैं, ये काफ़ी टाइम से बंद रहने की वजह से दरवाजे यहाँ पे ये दोनों चिपक जाते हैं, और जब भी आप वो खोलते हैं तो इसी रबड़ के वो आवाज़ आपको सुनाई देती है। तो होता क्या है कि जब इतने टाइम तक ये यूज़ नहीं होता है तो कभी कभी कार धूप में होने की वजह से या लॉन्ग टाइम ना यूज़ होने की वजह से ये ख़राब होना शुरू हो जाता है, और जिसकी वजह से वो आवाज़ आती है। तो इससे बचने के लिए आपको करना क्या है, इस पर टेल्कम पाउडर लगा दीजिए। ये दोनों ही रबड़ पे, चारों डोर पे लगा दीजिए, ताकि जब भी आप इसको अगर लॉन्ग टाइम बाद भी ओपन करेंगे तो ये आपको इशू नहीं आएगा और रबड़